हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। बहुत दिन हो गए थे, मैंने कोई व्लॉगिंग नहीं की थी और अभी रात के 9:30 बज रहे हैं। हम सब की तबीयत बहुत ख़राब थी। स्नो इतनी थी, स्नो के ऊपर स्नो आ रही थी। तबीयत बहुत ख़राब थी और बच्चों को मैं रेडीमेड टॉर्टिलास बना के खिला रही हूँ। अभी मेरे में बिल्कुल हिम्मत नहीं थी और 1-2 दिन की सब्जी पड़ी थी मेरे पास, बीन्स, आलू और गाजर मटर की, तो वो सब्जी दे रही हूँ। और ये रोटियां बना रही हूँ मैं, बाहर की टॉर्टिलास। ये बना के अभी मैं अपने लिए हल्दी वाला दूध बनाऊंगी और फिर मैं ये च्यवनप्राश खाऊंगी। और ये च्यवनप्राश मेरे को यहाँ मिला 10.29 का, $10.29 का। और इसमें लिखा हुआ है मुफ्त हनी 50 ग्राम, मूल्य 37 रुपीज़ की। पर यहाँ कभी हमें मुफ्त की चीज़ें नहीं मिलती, इंडियन स्टोर्स वाले लोग हमें नहीं देते कभी भी। और यहाँ रोटियाँ भी बन गई हैं, तो अभी मैं अपना दूध बना के दिखाऊंगी कि मैं दूध कैसे बनाती हूँ। और ये एक्सपायरी डेट बहुत अच्छी है, 10/20/20 से लेके 9/23 तक ठीक है। तो मैं यहाँ दूध ले रही हूँ, अभी 1 कप जितना दूध ले लूँगी और मैं इसे हल्दी वाला दूध बनाऊँगी अभी। तो मैं यहाँ से कॉस्को से ये हल्दी लेके आई थी और ये फ्रेश हल्दी होती है, तो इसको अभी मैं झरीट के आराम से दूध में डालूँगी और थोड़ी काली मिर्ची डालूँगी और इसकी दूध बनाऊँगी। और अभी आप मुझसे पूछोगे कि ये कौन सी हल्दी है। ये फ्रीडाज ऑर्गेनिक ट्यूमरिक है, सुपर पावर्स अबाउंड। और ये पील एंड ऐड टू जूसेस, स्मूदीज एंड सेवरी डिशेस। तो यहाँ मैंने बहुत बड़ा टुकड़ा लिया है, मैंने आधा झरीट भी लिया है। मैं इसे और झरीटूँगी ताकि इसका फ्लेवर अच्छी तरह दूध में कड़क के आए। तो अभी मैं ये सारा झरीटा हुआ ट्यूमरिक डाल रही हूँ, हल्दी फ्रेश हल्दी। तो मेरे हाथ भी एकदम पीले पीले हो गए हैं। और अभी मैं डालने वाली हूँ काली मिर्च डाल चुकी हूँ। अभी मैं डालूँगी थोड़ा सा गुड़ ताकि फ्लेवर मेरे को ठीक लगे। और यहाँ मैंने दीप का जैगरी पाउडर लिया है, जो पता नहीं कितने का मिला, शायद $7-8 का तो होएगा ही। मेरे को यहाँ रेट्स मैं नहीं देखती, जब मैं शॉपिंग करने जाती हूँ तो मैं रेट्स नहीं देखती। तो मैं यहाँ थोड़ा सा गुड़ भी डाल रही हूँ ताकि फ्लेवर अच्छा रहे। ज़्यादा नहीं, मैंने सिर्फ 1 ही चम्मच गुड़ का डाला। और अभी मैं थोड़ा सा च्यवनप्राश खाऊंगी। तो अभी मैं थोड़ा सा च्यवनप्राश खाऊंगी। और च्यवनप्राश बोलते हैं बहुत हेल्दी होता है, दिखने में ग्रॉस है, अच्छा नहीं दिखता, पर खाने में काली मिर्च है, बहुत कुछ अच्छे अच्छे पदार्थ हैं जो मैं अभी बता नहीं सकती क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। तो च्यवनप्राश खाना बहुत अच्छा है सेहत के लिए। जब भी कोल्ड हो ये सब खाना चाहिए। जब तुम USA वगैरह कंट्रीज़ में, कनाडा वगैरह में रहते हो तो ये ज़रूर खाना चाहिए। मैं पूरा खा के दिखाऊंगी। मेरे बच्चे नहीं खाते पर मैं खाती हूँ। और जब मैं इंडिया में भी थी ना, मैं ज़रूर खाती थी। मेरे हाथ और येलो हो गए हैं, देखो। हाई फाई। हो गया। और ये दूध तभी पिए जब तुमने पूरा दिन कुछ ना खाया हो और बहुत लाइट मील खाए हो, तभी जाके दूध पीना चाहिए। रोटी के साथ कभी दूध वगैरह नहीं पीना चाहिए। तो अभी मैं छान रही हूँ इसे अच्छी तरह। देखो दूध कितना पीला पीला खुद ही हो गया। और मेरी छलनी टूट गई है और टूटी हुई छलनी को फिर भी मैं उपयोग कर रही हूँ। और ये दूध पी लो और
फिर रात को अच्छी नींद भी आएगी और तुम्हारे गले का दर्द, खांसी वगैरह जो भी है वो चली जाएगी। अभी मैं हाथ से करूँ या चम्मच से करूँ, बहुत गर्म है। चलो चम्मच से करते हैं ताकि इसके एक बूंद भी वेस्ट ना हो, क्योंकि यहाँ बहुत महंगा है। इंडिया में होता ना तो ये दूध मेरे को 15 रुपए को लीटर मिल गया होता, और ये च्यवनप्राश 20 रुपए में मिल गया होता, और हल्दी 2 रुपए में मिल गई होती। तो इंडिया में चीज़ें बहुत सस्ती हैं, अमेरिका में 400 गुना 500 गुना महंगी है। इसलिए कुछ मैं वेस्ट नहीं करती, निचोड़ निचोड़ के पीती हूँ। तो ये है मेरा हल्दी वाला दूध, जिसे मैं अभी पी के मेरे को अच्छा लगेगा। और ये मैं काफ़ी दिनों से ट्राई कर रही हूँ, और मैंने दवाइयाँ नहीं ली, और मैंने अपने आप को खुद ठीक किया है। गर्म पानी वगैरह पी के, जिंजर वाटर पी के, काली मिर्च डाल के मैंने बहुत सारे डिकॉशंस पिए हैं। डिकॉशंस मतलब काढ़ा, काढ़े के साथ बहुत पिया है काढ़ा। तो यही था आज का वीडियो। एटलीस्ट मैंने वीडियो बनाना शुरू किया, पर मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी। हम लोग दिसंबर से ऑन एंड ऑफ, क्योंकि ये स्नो वगैरह पड़ रही थी, हम तीनों बीमार पड़ रहे थे बहुत ज़्यादा। हम तीनों डॉक्टरों के पास भी साथ साथ जा रहे थे, भाग भाग के। एक दिन में जैसे 3-3 चक्कर, 4-4 चक्कर हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं। स्कूल ड्रॉप हो रहा है, यहाँ हो रहा है। जब तक टेम्परेचर ना हो ना तो टीचर्स यहाँ अलाउ कर देती है स्कूल जाने आने के लिए। तो अभी आप देखोगे कि मेरे बालों पर रंग नहीं है, मेरे स्किन हेल्दी नहीं लग रही है, क्योंकि मेरे को अभी भी बात बात करते करते भी गला बहुत ख़राब हो रहा है। तो मैं ये दूध पीऊँगी, और ये दूध वाकई बहुत अच्छा है, रिलीफ मिलता है। तो आप भी ट्राई कीजिए अगर आपका गला ख़राब हो या खांसी हो, और अगर आप ठंडे मौसम में रह रहे हो कहीं भी। अभी तो चलो सब जगह ठंडी है, इंडिया में भी शायद ठंडी होएगी, जनवरी है ना, हाँ, तो इंडिया में भी ठंडी होएगी अभी। तो आप सब ध्यान रखो अपना, आराम से ये हल्दी वाला दूध पियो और खुश रहो। मिलती हूँ मैं आपको अगले वीडियो में, तब तक be happy, stay healthy, and I'll meet you in the next video. Bye till then. Bye. Take care. And please follow me on Instagram, TikTok, and Facebook. And I'll catch up very soon. Bye. Have a nice day.